हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं जेडक्स ड्राई कफ सिरप के बारे में। जेडक्स सिरप सूखी खांसी के इलाज के लिए बहुत अच्छा सिरप होता है, जैसे कि एलर्जी के लक्षण, छींके आना, नाक का बहना, आँखों से पानी आना, गले में खराश का होना आदि। इन समस्या में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अन्यथा आप डॉक्टर की सलाह से ज़रूर लें।